मुतवाज़ी सर्किट में या पैरेलल लिख लें या मुतवाज़ी लिख लें। मुतवाज़ी सर्किट में एक स्विच की मदद से एक लैंप एक स्विच की मदद से एक फैन और एक स्विच की मदद से एक लाइट और एक स्विच की मदद से एक सॉकेट को कंट्रोल करना ले, फिर मुझे बताएं, फिर हम आगे चलें।